अगर पागल कुत्ता इंसान को काट ले तो क्या होता है? उसके लार सलाइवा में एक खतरनाक वायरस होता है जिसे कहते हैं रेबीज। पहले बुखार, सिर दर्द और पानी से डर लगना शुरू होता है और बाद में लकवा या मौत तक हो सकती है। लेकिन गुड न्यूज, अगर आप जख्म को तुरंत धो लें और समय पर एंटीरेबीज इंजेक्शन लगवा लें तो आप सुरक्षित हैं। याद रखो, जल्दी इलाज जिंदगी बचाना। लाइक करो, शेयर करो और सेफ रहो।